हेलो फ्रेंड्स, स्वागत आता सबका न्यू मॉडल स्प्लेंडर सी गाइस। ओ फूल हराम के खा के इतना खुशी है मैडम का कि झरेलियों को संती पोज मार देता है। काम नकाज के दुश्मन अनाज के एक एक भगोला लील लील निकर यही रहेंगे गाइस। 500 की स्पीड से आई अपने स्प्लेंडर के लगे। चल मैडमो चलाओ, हम बैठा तीनात आज अम्मा बेलनस मरी है गाइस ने पोरी हरे क्यों बचावे नहीं है। ओ फूल झरेरिए तो अकेले अकेले हराम के लीले सोचा था पार्ले जी गाइस। तो आज का हमारा मिनी ब्लॉग यहीं खत्म होता है। अपने भाई को सपोर्ट करो और जल्दी से 10K कराओ। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।